खाना लाजवाब में आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और दबाइए इस बेल आइकन को हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने। आज हम बनाएंगे लड्डू गोपाल के लिए धनिया के लड्डू। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी जन्माष्टमी आने वाली है और लड्डू गोपाल को पंजीरी का, पंचामृत का, लड्डू का भोग लगाया जाता है। तो मैं आपके साथ पंचामृत की और काफ़ी सारी पंजीरी की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ और आप सभी ने उन पंजीरी को, लड्डू को, पंचामृत को बहुत ही पसंद किया है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं धनिया के लड्डू। तो धनिया के लड्डू बनाने के लिए हमने लिया है 250 ग्राम धनिया, ये बारीक पिसा हुआ है, 75 ग्राम मावा, 100 ग्राम घी हम आवश्यकता अनुसार इस्तेमाल करेंगे, 150 ग्राम पाउडर शुगर की क्वांटिटी आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 50 ग्राम हमने लिया है नारियल का बूरा और ये नारियल का बूरा घर का बना हुआ है। नारियल बूरे को घर पर किस तरह बनाया जाए ये प्रोसेस मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। 3 टेबल स्पून हमने लिए हैं ड्राई फ्रूट्स, जिसमें हमने लिए हैं बादाम, काजू और पिस्ता, जिन्हें हमने कट कर लिया है। 1/4 टीस्पून इलायची पाउडर, 1 टेबल स्पून हमने ली है गोंद। तो आइए बनाना शुरू करते हैं धनिया के लड्डू। तो धनिया के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हम गोंद को तल लेंगे। तो गोंद को तलने के लिए हम पैन में डालेंगे घी को गर्म होने देंगे और आप देख रहे हैं जो हमने यहाँ पर गोंद ली है वो दरदरी पिसी हुई है। घी को हम मीडियम गरम करेंगे, बहुत तेज गरम नहीं करेंगे। घी गरम हो चुका है तो हम गैस का फ्लेम करेंगे लो और अब हम पैन में डालेंगे गोंद और गोंद को हम चम्मच से इस तरह से हल्का हल्का दबा देंगे, जिससे कि गोंद अच्छी तरह से फूल जाए। कई बार क्या होता है गोंद अच्छे से फूलती नहीं है, तो यहाँ पर हम इस तरह से दबाकर गोंद को फुला रहे हैं। अगर हम बहुत तेज घी गरम कर लेंगे तो गोंद अच्छे से फूल नहीं पाएगी और फूलने से पहले ही वो नीचे तले में जलने लगेगी, इसलिए हमने मीडियम घी गरम किया हुआ है। तो इसी तरह से हम पूरी गोंद तल लेंगे और अब गोंद अच्छे से तल गई है, हम इसे पैन से बाहर निकालेंगे। और अब ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं इन्हें भी हम हल्का सा रोस्ट करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। अभी बारिश का मौसम है तो थोड़ा सा जो मॉइस्चर होता है वो ड्राई फ्रूट्स में आ जाता है, तो अगर आप इन्हें तल लेंगे तो अच्छा रहेगा, थोड़े से क्रिस्पी हो जाएंगे। तो हमने ड्राई फ्रूट्स को भी तल लिया है और अभी गैस का फ्लेम लो है। ड्राई फ्रूट्स को भी हम पैन से बाहर निकाल लेंगे और ये जो घी है आप देख रहे हैं ड्राई फ्रूट्स वाला और गोंद वाला, इसी में हम डालेंगे धनिया पाउडर। और अब हम धनिया पाउडर को लो फ्लेम पर 8 से 10 मिनट भूनेंगे। एक बार हम पैन में धनिया डालने के बाद इस तरह से चला देंगे और हमें लगता है कि घी की क्वांटिटी कम है तो हम थोड़ा सा घी और ऐड करेंगे। आप देख पा रहे होंगे कि घी की क्वांटिटी थोड़ी कम लग रही है, तो मैं 2-3 टेबल स्पून घी और ऐड करूँगी। अभी मैंने 2 टेबल स्पून घी ऐड किया है और अभी फिर से एक बार से हम धनिया को पैन में इस तरह से चला लेंगे और फिर देखेंगे अगर हमें घी की क्वांटिटी कम लगती है तो फिर हम 1 टेबल स्पून के लगभग घी और ऐड कर लेंगे। और अब हम धनिया को लो फ्लेम पर भूनेंगे लगभग 8 से 10 मिनट। धनिया को सेकते हुए लगभग 8 से 10 मिनट हो चुके हैं और मुझे घी की क्वांटिटी थोड़ी सी कम लगी थी तो मैंने 1 टेबल स्पून घी और ऐड कर लिया था। और आप देख सकते हैं कि जो धनिया का कलर है वो चेंज हो चुका है। और आप धनिया को सेकें तो लो फ्लेम पर ही सेकें। लो फ्लेम पर सेकने से क्या होगा कि जो धनिया है ना उसकी बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी और जो टेस्ट है वो तो बेस्ट होगा। क्योंकि जब हम धीमी आंच पर किसी भी चीज़ को सेकते हैं, जैसे कि आटा, रवा या फिर बेसन है, तो जो लड्डू या बर्फी बनते बहुत ही बढ़िया बनते हैं। उसी तरह अगर आप धनिया को भी लो फ्लेम पर सेकेंगे ना तो इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो हमने धनिया को अच्छी तरह से 8 से 10 मिनट सेक लिया है और ये बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है और धनिया अच्छी तरह से सीख चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अभी हमें मावा सेकना है, तो अब हम पैन में हाफ टी स्पून घी डालेंगे और साथ ही डाल देंगे मावे को। और मावे को हमें हल्का गुलाबी होने तक भूनना है। मावे को हमने हल्का गुलाबी होने तक भून लिया है। आप देख सकते हैं मावे का कलर चेंज हो गया है और मावे ने पैन को भी छोड़ दिया है, तो बस हमें मावे को इतना ही भूनना है। धनिया पाउडर ठंडा हो चुका है और साथ ही मावा भी ठंडा हो चुका है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, धनिया पाउडर में ऐड करेंगे गोंद और ड्राई फ्रूट्स, साथ ही ऐड करेंगे इलायची पाउडर। एक बार हम इलायची पाउडर, ड्राई फ्रूट्स और गोंद को ऐसे मिक्स कर लेंगे। और अब हम ऐड करेंगे नारियल का बूरा। सभी सामग्री को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब हमें ऐड करना है मावा। मावा ऐड करने के बाद एक बार फिर से हम
सभी मिक्सचर को इस तरह से मिला लेंगे जिससे कि मावा भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। सभी सामग्री अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। तो अब हमें ऐड करना है शुगर। तो यहाँ पर जैसा कि मैंने बताया मैं पाउडर शुगर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो शक्कर का बूरा या तगार भी ले सकते हैं, और शक्कर का बूरा या तगार की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो धनिया के लड्डू बनाने के लिए हमारा पूरा मिक्सचर अच्छी तरह से रेडी हो चुका है। हमने सभी सामग्री अच्छी तरह से मिक्स कर ली है और अब हम लड्डू बनाना शुरू करते हैं। तो जिस तरह हम आटे के, रवे के, बेसन के लड्डू बांधते हैं उसी तरह से हमें धनिया के लड्डू बांधना है। और पता है ये लड्डू बहुत ही टेस्टी लगते हैं। शायद आपने अभी तक बनाए नहीं होंगे, और बनाए होंगे तो खाए भी होंगे, और आपको पता ही होगा कि इनका टेस्ट कितना लाजवाब होता है। तो जिस तरह से मैंने बताया कि हम आटे, बेसन जो भी हम लड्डू बनाते हैं उसी तरह से हम इन लड्डुओं को भी इस तरह से बांध लेंगे। और लड्डू आप छोटे या बड़े जो भी चाहें बना सकते हैं। साइज आप लड्डू का जो चाहे रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही लाजवाब धनिया के लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। मैं यहाँ पर लड्डुओं को टूटी फ्रूटी से गार्निश कर रही हूँ। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट से भी कर सकते हैं। और अगर आप जो धनिया पंजीरी होती है, भगवान को धनिया पंजीरी का भोग लगाकर व्रत में पंजीरी खाते हैं, तो आप ये धनिया के लड्डू भी व्रत में खा सकते हैं। उम्मीद है आपको धनिया के लड्डू की रेसिपी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।